मुझे लगता है मैंने अपनी जिंदगी के सब बोझ अपने फ्रिज के ऊपर डाल के रखे हुए हैं। मुझसे ज्यादा मेरी जिंदगी की जिम्मेदारियां मेरा फ्रिज उठा रहा है यार। पूरे जहान की सब चीजें आज मैंने देखा मेरी फ्रिज पे पड़ी हुई हैं। आज फ्रिज को मैंने डीप क्लीन करने का सोचा, क्योंकि आपको पता है कि मैं अकेले रहती हूँ, तो चीजें हर चीज मैनेज करके हर वक्त नहीं रखी जाती। तो ये पता नहीं क्या क्या निकल रहा था। काले चने उबाल के रखे हुए थे, कब से वो रखे हुए थे। और ये आज मैं ब्लू बैंड सुबह देख रही, मुझे मिला ही नहीं ना। तो ये आपको देखे ना, यहाँ आप खड़े होकर जब देखते हैं ना, क्योंकि फ्रिज बहुत छोटा है तो ऐसे दिखता नहीं है। फिर ये जो एक छल्ली बीच में से फ्रिज में से पड़ी हुई थी, उसमें से एक निकाल के मैं भून के खाने लग गई। फिर मेरा फ्रिज काफी ऑर्गेनाइज हो गया शुक्र से। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो गया आज। उसके बाद मैंने अपने लिए चाउमीन ऑर्डर की और वो मजे से बैठ के एंजॉय की। कल मिलते हैं, बाय।